अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी आलू कढ़ाई की रेसिपी, जो कि बहुत ही मज़ेदार और चटपटी सी बनकर रेडी होती है और बहुत ही कम वक्त में तैयार होती है और जायके में उतनी ही ज़्यादा मज़ेदार होती है। तो चलें इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो आलू कढ़ाई बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पर एक कढ़ाई लूँगी। इसमें मैं ऑयल डालूँगी तकरीबन आधा कप के बराबर। इसके बाद इसमें गरम मसाले ऐड करूँगी। तो यहाँ पर एक बड़ी इलायची, 1 टेबलस्पून ज़ीरा, एक तेज़पात और इसके साथ ही 2 दालचीनी के स्टिक्स ऐड किए हैं मैंने। अब पहले हमने 1 मिनट तक इन्हें फ्राई कर लेना है। तो जब ऑयल में अच्छी तरह फ्राई हो जाएंगे और उनकी खुशबू आने लगेगी, उसके बाद हम इसमें डाल देंगे आलू। तो यहाँ पर मेरे पास 2 लार्ज साइज़ के आलू हैं, जिन्हें मैंने इस तरह बड़े बड़े क्यूब्स में कट किया है। और बस इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे। और अब हमने आलूओं को फ्राई कर लेना है तकरीबन 3 से 4 मिनट के लिए। तो मीडियम फ्लेम पर 3 से 4 मिनट तक अच्छी तरह फ्राई करेंगे। तो 3 से 4 मिनट तक मैंने आलूओं को अच्छी तरह फ्राई कर लिया है। तब बस इन्हें फ्राई करने के बाद अब यहाँ पर मैं इसमें ऐड करूँगी 1 टेबलस्पून हरी मिर्चों का पेस्ट। और इसके साथ ही यहाँ पर 1 टेबलस्पून मैं अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करूँगी। तो अब हरी मिर्चों और लहसुन अदरक का पेस्ट दोनों को हमने बहुत अच्छे से पोटैटोज़ के साथ फ्राई कर लेना है तकरीबन 1 से 2 मिनट के लिए। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा और बहुत ही ज़बरदस्त सी खुशबू भी आएगी। तो बस 1 से 2 मिनट तक फ्राई करने के बाद मैं यहाँ पर इसमें टमाटर डालूँगी। तो यहाँ मेरे पास तकरीबन 2 से 3 मीडियम साइज़ के टमाटर हैं, जिन्हें मैंने 2 हिस्सों में डिवाइड कर लिया और अब इस तरह से उल्टा कर हम इन्हें रखेंगे एक-एक करके। और बस ये रखने के बाद अब इसमें थोड़ा-सा पानी ऐड करूँगी मैं 1/4 कप के बराबर। और बस अब इसे कवर करूँगी तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए। 10 से 15 मिनट हो चुके हैं, अब इसका कवर जो है वो हटाएँगे। और 10 से 15 मिनट के लिए हमने इसे कवर किया था ताकि हमारे जो टमाटर हैं वो बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाएँ और इसके साथ ही जो इसका छिलका है वो रिमूव हो जाए। तो अब इस तरह से मैं इसका छिलका जो है वो रिमूव करूँगी। तो सारे टमाटरों से छिलका जो है वो मैं इसका रिमूव कर लूँगी। तो यहाँ पर आप देखिए सारे टमाटरों का छिलका जो है वो मैं हटा चुकी हूँ। और अब इसे एक दफ़ा मिक्स करेंगे और इसके साथ ही इस तरह से मैं चम्मच की हेल्प से टमाटरों को थोड़ा सा छोटा करूँगी और फिर से एक दफ़ा इसे मिक्स करूँगी। उसके बाद मैं इसमें कुछ स्पाइसेस ऐड करूँगी। तो यहाँ पर मैं इसमें ऐड करूँगी हाफ़ टी स्पून पिसी हुई लाल मिर्च, इसके साथ ही हाफ़ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च। और अब इसमें जाएगा हाफ़ टी स्पून धनिया पाउडर, 1/4 टीस्पून हल्दी जाएगी इसमें, इसके साथ ही ब्लैक पेपर जाएगी इसमें हाफ़ टी स्पून। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी हाफ़ टी स्पून ही चाट मसाला और इसमें 1 टीस्पून नमक ऐड करूँगी। इसके बाद मैं यहाँ पर 1 नींबू का रस जो है वो इसमें डालूँगी। लेमन जूस ऐड करने से इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा, बहुत ही चटपटे से हमारी आलू कढ़ाई बनकर रेडी होगी। तो बस अब तमाम स्पाइसेस को मैं अच्छी तरह मिक्स करूँगी और अब 3 से 4 मिनट तक अच्छे से भुनाई करूँगी ताकि बहुत ही ज़बरदस्त सा इसका फ्लेवर हो। 3 से 4 मिनट तक भुनाई करने के बाद मैं यहाँ पर इसमें ऐड करूँगी 2 से 3 कटी हुई हरी मिर्चें और साथ ही थोड़ा सा हरा धनिया इसमें ऐड करूँगी। अब बस ये डालने के बाद अब थोड़ा सा पानी भी मैंने इसमें ऐड कर दिया 1/4 कप के बराबर। और अब इसे कवर करूँगी, 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पर कुक करूँगी मैं। तकरीबन 10 से 12 मिनट हो चुके हैं और अब इसका कवर जो है वो हटा लेंगे। और यहाँ पर आप देखें हमारी आलू कढ़ाई जो है वो बनकर बिल्कुल रेडी हो चुकी है। बहुत ही ज़बरदस्त सी खुशबू आ रही है। तो अब इसे डिश आउट कर लेंगे। तैयार है बहुत ही ज़बरदस्त सी आलू कढ़ाई। उम्मीद है आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी। इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और चटपटी आलू कढ़ाई बनकर रेडी होती है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए। कमेंट में ज़रूर बताइए आपको मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।